वालेकुम। आज ये दो प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास जिसकी मैंने अनबॉक्सिंग वगैरह करनी है और दोस्तों को बताना है कि क्या है कैसी हैं। तो इसको अनबॉक्स करते हैं और चेक करते हैं कि हमारे पास इसमें क्या क्या आता है। ये दो कीबोर्ड हैं हमारे पास, तो देखते हैं ओपन करके। देखिए जी, एक ये टैब के लिए है, इसका फिक्स साइज़ है, इसका साइज़ है 10.6 इंच और ये जो है ये मोबाइल के लिए है। तो इसको देखते हैं किस तरह ये होगा। ये देखें शानदार, ये आपके लिए टैब के लिए है जी। कीपैड जिसको हम कहते हैं, कीबोर्ड कीपैड। ये 10.6 इंच इसकी ये जो है हाइट वगैरह, जगह जो जहाँ पे आप टैब वगैरह फिक्स करेंगे। ये वैसे अलहदा भी हो जाता है, ये देखें। इसको आप अलहदा यूज़ करना चाहें अलहदा यूज़ कर लें। बहुत ही खूबसूरत मटेरियल है इसका, ये देखें। इसकी जो पिन है ना, ये माइक्रो यूएसबी है। ये यानी कि टैब में यूज़ होगी या फिर आप मोबाइल पे यूज़ कर लें। और जो मोबाइल वाला है वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये हमारे पास आ जाती है मोबाइल वाला है, ये मोबाइल वाला है। और इसमें जो है ये साइज़ ये आपके पास 9 इंच तक का है। ये रिमूवेबल है, मैजिक लगी हुई है, आप इसको 9 इंच तक कर सकते हैं। इसका जो टोटल साइज़ है ये 9 इंच तक सपोर्टिव है। कोई भी किसी मोबाइल वगैरह इसमें लगा लें, आप अपने मोबाइल के हिसाब से एडजस्ट कर लें। कुछ दोस्तों को इसमें मसला आ रहा था कि उनसे हो नहीं रहा था, तो मैंने सोचा एक वीडियो बना दूँ छोटी सी इस बारे में। तो ये देख लें, इसमें इसकी जो है ये यूएसबी पोर्ट है। इसको आप लैपटॉप के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी क्वालिटी वगैरह देख लें आप, इसको आप लैपटॉप के साथ यूज़ करते सकते हैं। और इसके साथ आपको ये फ्री जो है ये OTG मिलेगी, यही लगा के आप इसको मोबाइल में यूज़ कर लें। तो ये आज की प्रोडक्ट्स ही हमारे पास। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होंगी। थैंक यू।